सब्सक्राइब कीजिए TNT हिंदी टेक चैनल को और बेल के आइकन को दबाइए टेक्नीशियन एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज राजेंद्र सिंह अरोड़ा और टीएनटी हिंदी टेक में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज तो नई टीवी लगा दी टेबल पे, क्या बात है? पागल है, नई टीवी को टेबल पे रखूंगा? अच्छा, नई नहीं है क्या? मुझे लगा नई है, रिव्यू कर रहा होगा इसलिए लगा दी टेबल पे, और क्या, मुझे यही लगा। अरे रिव्यू भी कुछ नहीं करना है, ये पुरानी टीवी है, किसी की है, खराब हो गई है, तो इसको आज रिपेयर करेंगे और इसी के बारे में हम सब देखेंगे आज के इस वीडियो में। और तू तो देख मत, तू यहाँ से दफा हो जा, तू घर जाके अपनी टीवी को देख। अरे घर पे क्या देखो यार, टीवी कोई देखने ही नहीं देता टीवी। और वैसे तेरे को टीवी रिपेयर करने आती है क्या? आज तक तो पहले कभी किया नहीं टीवी रिपेयर। नहीं आती तो क्या हुआ भाई, नहीं आती तो क्या हुआ, कोशिश तो करेंगे ना, क्योंकि मैं भी पहली बार ही आप लोगों के सामने इसे रिपेयर करने वाला हूँ और देखेंगे क्या होता है, अगर रिपेयर कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। तो देख के करना, कहीं खराब वराब कर देगा, कोई माथे वाथे आ जाएगा तेरे। यार पहली बार कर रहा है, मैंने देखा नहीं आज तक तुझे करते हुए। अरे कोई खराब वराब नहीं करूंगा, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है कि मैं इसे रिपेयर कर सकता हूँ। इतना ही कॉन्फिडेंस आपको हर काम में सफल बना देता है। कॉन्फिडेंस तो बहुत है इसमें, सॉरी भाई, सॉरी। कॉन्फिडेंस के चलते काम हर चीज सफल हो जाती है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। सॉरी भाई, सॉरी। क्या सॉरी? बीच में आके बोल दिया, मैं खुद ही बताने वाला था भाई। हम जो है आज ये टीवी का वीडियो बनाने वाले हैं और इसे मैं एलईडी टीवी को पहली बार रिपेयर करने वाला हूँ, पहली बार ही खोलने वाला हूँ। आप लोगों के सामने ही खोलूँगा और देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैं आपको लाइव दिखाने वाला था और ये भाई साहब ने पूरा ऐसी तैसी कर दी मूड की। सॉरी भाई, बोल दिया सॉरी। अब क्या है, आपके सामने इसे रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। और यदि आपको कोई भी स्पेयर पार्ट टूल्स वगैरह की ज़रूरत है तो ये नीचे लिखा हुआ है www.make4easylab.com। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ पे क्लिक कीजिए। इस वेबसाइट पे आपको कई सारे स्पेयर पार्ट टूल्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, चाहे वो टीवी से रिलेटेड टूल, होम थिएटर का टूल हो, चाहे आपके एसी फ्रिज के टूल हो, वो सारे टूल्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। कैश ऑन डिलीवरी अभी उपलब्ध नहीं है क्योंकि कुरियर कंपनी ने आगे से ही कैश ऑन डिलीवरी बंद कर रखी है। इस वजह से वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन देखने को भी मिल जाएगा और आपको स्प्लिट एसी आउटडोर यूनिट का टूल भी वहीं पे मिल जाएगा। आप वहाँ से इनडायरेक्ट पेटीएम या इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप वहाँ पेमेंट कर सकते हो और उसे खरीद सकते हो। और यदि कोई आपको समस्या आती है तो लाइव चैटिंग के ऑप्शन में जाकर के आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर और मुझसे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई जरूर करूंगा और आपको हो सके तो जल्द से जल्द संपर्क करने की कोशिश करूंगा फोन के। तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस एलईडी में क्या प्रॉब्लम है और ये एलईडी का डिस्प्ले क्यों बंद है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, हम आ चुके हैं हमारे टेबल के ऊपर और इस टीवी में प्रॉब्लम ये हो रही है कि इसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि इसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा और आवाज़ आ रही है। तो क्या इसका ये डिस्प्ले पैनल जो है ये ख़राब हो गया है या क्या हुआ है? तो चलिए मैं जो है इसे एक बार चालू करके देखता हूँ। हालांकि मैंने इसे चालू करके देखा है, खोला नहीं है मैंने इसे अभी तक। तो मैं इसे चालू करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि इसमें डिस्प्ले ख़राब है या क्या है। तो ये देखिए, ये नीचे आपको दिख रही होगी, यहाँ पे लाल लाइट आ गई है। अब मैं इसे यहाँ से, बटन है इसके साइड में, रिमोट इसका नहीं है क्योंकि रिमोट टूट चुका है। और देखिए अभी तक डिस्प्ले नहीं आया, लेकिन ये जो डिस्प्ले है ये चालू है क्योंकि जब मैं इसके ऊपर कोई लाइट मारता हूँ, जैसे मैं अपने मोबाइल की लाइट मारता हूँ, मैं आपको यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग के ज़रिए भी दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे ये मोबाइल की लाइट मारता हूँ तो यहाँ पे जो है डिस्प्ले हल्की हल्की मुझे नज़र आती है। ये देखिए, ये नो सिग्नल यहाँ पे चलता हुआ दिख रहा है। देखिए ये नो सिग्नल, ये नीचे जा रहा है, मतलब अभी इसमें सिग्नल नहीं है। ये देखिए नो सिग्नल, ये ऊपर आ रहा है इसमें नो सिग्नल। तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो ये डिस्प्ले है ये चालू है, लेकिन इसमें जो है बैक लाइट जो होती है, इसके पीछे की तरफ जो लाइट होती है वो इसमें ख़राब हो चुकी है। जैसा कि आपने अभी डिस्प्ले में देखा कि इसमें ये जो डिस्प्ले है ये चालू है, इसमें क्योंकि आपको जो नो सिग्नल दिखाई दे रहा है वो आ रहा है लिखा हुआ, इसका मतलब डिस्प्ले चालू है, पैनल ये पूरा चालू है। बैक लाइट जो होती है इसकी एलईडी लाइट वो ख़राब है। तो हम जो है इसमें एलईडी लाइट को ही रिपेयर करेंगे। देखिए जब भी अगर इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा, आवाज़ आ रही है, तो आपको इसी तरह से ही चेक करना है कि आपको कोई भी आपके मोबाइल की एलईडी लाइट हो या कोई भी एलईडी लाइट हो, तो उससे आपको एक बार चेक करना है कि इसमें डिस्प्ले दिखता है कि नहीं। जैसे कि मैंने अभी इसमें चेक किया, बिल्कुल इसी तरह से। और कई बार क्या होता है कि इसमें डिस्प्ले नहीं आती लेकिन रोशनी दिखती है, हमें बैक लाइट चालू है और इसमें सिर्फ रोशनी दिखती है, डिस्प्ले नहीं आता। तो उस कंडीशन में ये जो डिस्प्ले पैनल है यही ख़राब हुआ होता है, या तो इसके अंदर जो पत्ता लगा हुआ होता है वो ख़राब होता है। तो चलिए अभी मैं पूरी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ।
तो आप जब भी इस तरह से कोई एलईडी रिपेयर करते हैं तो ध्यान रखिए कि नीचे की तरफ कोई स्मूथ चीज़ या कोई कपड़ा होना चाहिए, ताकि ये जो डिस्प्ले है हम इसे उल्टा करके इसके बैक पैनल निकाल सकें। तो चलिए हम इसके नीचे कपड़ा बिछाने का व्यवस्था करता हूँ। मैं इसके नीचे कपड़ा बिछाने के लिए लेके आता हूँ। तो फ्रेंड मैंने नीचे कपड़ा बिछा दिया। अब इसे आराम से हम उल्टा करके इसे खोल लेते हैं और इसका बैक पैनल चेक करते हैं कि तो फ्रेंड जल्दी से अब इसके पेज सारे खोल लेते हैं और चेक करते हैं कि इसकी बैक एलईडी लाइट क्यों ख़राब हुई है और क्या हुआ है। तो ये हमने ये पूरी एलईडी खोल दी है और ये वाला भी खुलेगा, ये अलग से खुलेगा। तो यहाँ पे हमने ये इसका बैक पैनल खोल दिया। ये इसकी पावर सप्लाई है और इसी के अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड है। इसी में HDMI ऑडियो वीडियो सारी चीज़ें इसी के अंदर है। ये एक ही PCB बोर्ड है इसके अंदर। और ये वाला जो आपको ये PCB बोर्ड नज़र आ रही है, ये डिस्प्ले की PCB बोर्ड है। जो मेन डिस्प्ले है उसकी ये PCB बोर्ड है और उसका ये पत्ता है। तो कई बार ये जो पत्ता है ये ख़राब होने की वजह से भी डिस्प्ले नहीं आता, लेकिन बैक लाइट में जो बैक लाइट होती है LED लाइट वो चालू रहती है। तो अब जो है हम इसे इनके कनेक्शन निकाल के इस बक्से को अलग करते हैं और हमें चेक करना है कि इसकी LED लाइट क्यों नहीं चल रही, क्योंकि डिस्प्ले चालू है, LED लाइट इसमें ख़राब है। तो इसमें कनेक्टर वाले सिस्टम होते हैं, बड़े आराम से सारी चीज़ें निकल जाती है इसकी। और आराम से कनेक्टर निकालने हैं। अगर वायर को खींचने की ज़बरदस्ती करने की कोशिश करोगे तो वायर टूट सकती है, फिर कनेक्टर में वायर जल्दी जुड़ेगी नहीं। ये देखिए, ये हमने इसका कनेक्शन निकाल दिया और ये वाला भी हमें कनेक्शन निकालना है। ये वाली जो वायर है ये स्पीकर की है और ये वाली वायर जो है ये यहाँ पे सेंसर लग रहा है और यहाँ पे जो पैनल स्विच है वॉल्यूम के ऑन ऑफ करने के और वो चैनल चेंज करने के, उसका है ये। तो ये हमने सारा अलग कर दिया। इसे रख देते हैं साइड में। ये पावर की केबल है, इसे हमें लगाना वापस ज़रूरी है, क्योंकि पावर लगाएंगे तभी तो पता चलेगा LED लाइट क्यों ख़राब हुई है। और ये है LED लाइट की वायरिंग, ये वाली। तो इसमें हमें चेक करना है जो वोल्टेज आता है वो वोल्टेज इसमें आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो वो हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो बिल्कुल सावधानी से काम करना है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड यहाँ है और इसी के अंदर इंक्लूड ये सारी चीज़ें पार्ट्स करे हुए हैं। तो मतलब एक ही कुल मिला के पूरी एक ही PCB बोर्ड है, मास्टर PCB बोर्ड, जिसमें पावर सप्लाई AC to DC भी कर रखा है और इधर ही इसके अंदर वो सारी चीज़ें दे रखी है, जिसमें ऑडियो वीडियो HDMI USB सारी चीज़ें जो होती है वो सब एक ही PCB बोर्ड में दे रखा है। किसी किसी टीवी में पावर सप्लाई का PCB बोर्ड अलग होता है और कनेक्शन के सारे जो बोर्ड होते हैं HDMI ऑडियो वीडियो के, वो PCB बोर्ड अलग होता है। तो चलिए अब मैं इसे ऑन करता हूँ और यहाँ पे वोल्टेज चेक करता हूँ कि LED का जो वोल्टेज आना चाहिए वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो हमें कुछ नहीं, DC वोल्टेज चेक करना है। हमें इसे मल्टीमीटर को DC पे सेलेक्ट करके रखना है और DC वोल्टेज चेक करना है। मेरा मल्टीमीटर का एक जो प्रॉब है वो टूट गया है, कोई बात नहीं, लेकिन हम आराम से चेक कर सकते हैं DC वोल्टेज। तो देखिए DC वोल्टेज यहाँ पे 35 वाट बिल्कुल आ रहा है। 35 वाट आ रहा है, इसका मतलब ये प्रॉपर है, काम कर रही है। बस LED लाइट में ही कुछ प्रॉब्लम आ गई है। तो चलिए मैं LED लाइट को भी चेक कर लेता हूँ एक बार। तो अब LED लाइट को चेक करने के लिए हमें ये वाले पैनल को खोलना पड़ेगा, जिसमें LED डिस्प्ले भी इंक्लूड है। थोड़ी देर के लिए हम पावर सप्लाई की केबल को हटा देते हैं और LED डिस्प्ले का जो पत्ता है उसको भी हम वायर हटा देते हैं, नहीं तो ख़राब हो जाएगा ये भी। यहाँ पे जितने भी पेच लगे हुए हैं वो सारे पेच हमें खोलने हैं। यहाँ नीचे की तरफ भी लगे हुए हैं, बाकी जगह पे जो है वो ब्रैकेट में लॉक हो रखा है। तो चलिए मैं सारे स्क्रू खोल देता हूँ यहाँ पे। तो अब ये जो पैनल है इसके हमने सारे पेच खोल दिए। अब ये साइडों से लॉक है, इससे लॉक को बड़े ही आराम से निकालना है। अगर ये लॉक टूट गया तो ये पैनल बाद में लगेगा भी नहीं, बड़े आराम से निकालना है। ये देखिए ये निकल गया एक तरफ से। और ध्यान रहे कि इसमें LED डिस्प्ले डैमेज ना हो। अगर LED डिस्प्ले डैमेज हो गया तो आपकी पूरी LED पैनल ख़राब हो जाएगा।
ये हमने ऊपर का पैनल का जो कैप है ये हमने हटा दिया। इसको हटाना बड़ा मुश्किल है क्योंकि इसमें चारों तरफ से लॉक लगे हुए होते हैं, तो बस आपको ये लॉक ध्यान में रखना है। और ये है हमारी एलईडी डिस्प्ले, इसे हम अलग कर सकते हैं। इसे अलग करने से पहले हमें इसे खोलना है, यहाँ से ये चिपका हुआ है जगह जगह से, इसे हमें हटाना है यहाँ से। तो दिए जब आप इसे हटाएंगे तो बिल्कुल आराम से हटाना है, क्योंकि इसमें एक भी पत्ता अगर ख़राब हो गया या स्क्रैच आ गया या फट गया या टूट गया तो आपका पूरा डिस्प्ले ख़राब हो जाएगा, बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है इसमें। तो चलिए अब डिस्प्ले को हटाना पड़ेगा, तभी जो है हमारी नीचे की एलईडी हमको नज़र आएगी। देखिए ये हमारा जो डिस्प्ले है ये अलग हो चुका है, और कितना पतला डिस्प्ले है ये देखिए। ये अगर ख़राब हो गया तो पूरा की पूरा हमारा एलईडी ख़राब हो जाएगा। तो चलिए इसे मैं थोड़ी देर के लिए साइड में रख देता हूँ, वरना ये ख़राब हो गया तो मुश्किल हो जाएगी। और इसके अंदर है हमारी एलईडी लाइट। तो अब हम इसे भी खोलते हैं, क्योंकि इसे भी खोलेंगे तभी हमें एलईडी लाइट दिखेगी। और इसे भी खोलना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि इतनी सी दिखने में टीवी है, और ये काफ़ी पार्ट के अंदर काफ़ी सारे पार्ट है इसको खोलने के लिए। ये देखिए ये एक पार्ट इसका अलग हो गया, जो कि इस कागज़ को, इस रिफ्लेक्टर को रोकने के लिए होता है। तो चलिए इसे भी रख देते हैं अलग, वरना ये टूट गया तो ये भी हमारे जो है ख़राब हो जाएगा। क्योंकि ये सारी जो चीज़ें अगर इसमें से ख़राब हो गई तो कोई भी चीज़ हमें जल्दी से मिलेगी नहीं। देखिए कितने सारे अलग अलग चीज़ें हैं इसमें। ये देखिए ये हमने सारे पार्ट इसके अलग अलग कर दिए। तो जैसे आपने सारी चीज़ें निकाली है एज इट इज़, वैसे के वैसे सारी चीज़ों को वापस आपको लगाना है। तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें हमारी एलईडी स्ट्रिप ये जो लगी हुई है, ये 2 एलईडी स्ट्रिप है, ये अलग है और ये अलग है। तो इनमें से कोई एक एलईडी स्ट्रिप जो है हमारी ख़राब हो चुकी है। तो मुझे तो लगता है ये दोनों ही एक साथ ख़राब हुई है, एक बार चेक कर लेते हैं। अच्छा, ये दोनों जो एलईडी है ये सीरीज़ में जुड़ी हुई है। ये देखिए यहाँ से इसको इधर सप्लाई है, इधर से एक सप्लाई और इधर एक सप्लाई, तो ये 2 वायर इधर से आ रही है। तो ये जो एलईडी है ये सीरीज़ में जुड़ी हुई है। तो हमने जो है ये 5 वोल्ट डीसी वोल्टेज में ये सारे बल्ब चेक किए, सब में लाइट आ रही है, बस ये वाले बल्ब में लाइट नहीं आ रही। ये देखिए इस वाले बल्ब में लाइट नहीं आ रही। तो फ्रेंड हमने देखा कि इसकी ये वाली जो एलईडी थी वो ख़राब हो गई थी, वो हमने ये निकाली और इसमें मैंने कोशिश किया दूसरे एलईडी बल्ब लगाने की, लेकिन वो एलईडी बल्ब इसमें सक्सेस नहीं थे क्योंकि वो अलग वोल्टेज के थे और ये अलग वोल्ट था। तो मैंने इसे पट्टी को निकाल दिया और इसके साथ की मैंने नई ख़रीद के लेके आया हूँ। और ये पट्टी अब जो है एलईडी लाइट हम इसमें लगा देंगे, क्योंकि हमारी ये वाली एलईडी लाइट में से ये 2 एलईडी लाइट पहले ख़राब थी और जब मैं टेस्टिंग कर रहा था उसके बाद में ये और ये भी ख़राब हो गई, तो उस वजह से ये सारी पट्टी ख़राब हो गई। हालांकि ये पट्टी को मैं आगे बाद में ठीक करूँगा, इसके साथ के SMD एलईडी बल्ब लेके आऊँगा, फिर उसको इसमें लगाऊँगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए हम ये एलईडी स्ट्रिप को हटाते हैं और
हम जो लगाएंगे अब ये वाली एलईडी लगाएंगे। देखिए इसमें और इसमें फ़र्क है, ये थोड़ी सी चौड़ाई में कम है और ये ज़्यादा है, लेकिन बाकी सब कुछ सेम है। इसके सारे छेद वगैरह सारे सेम है। ये देखिए ये जो पेच के छेद है ये भी एज इट इज़ सारे के सारे फिक्स है, तो इसमें और इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। तो ये एलईडी लाइट हम इसमें लगा देंगे और इसे पैक कर देंगे। जैसा कि मैंने बताया था इसमें एलईडी लाइट की प्रॉब्लम है, क्योंकि डिस्प्ले जो था इसका बिल्कुल ओके है। तो हम इसमें एलईडी लाइट लगा के अब मैं आपको इसको चेक करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं ये वाली वायर जो मैंने इसकी निकाली थी, ये वाली वायर मैं इसमें लगा देता हूँ। और ये एलईडी स्ट्रिप जो है आसानी से मिल जाती है आपके आसपास में। जो भी स्पेयर पार्ट की दुकानें हैं, जो टीवी होम थिएटर वगैरह के जो स्पेयर पार्ट आते हैं, छोटे छोटे कंपोनेंट वगैरह जो मिलते हैं, उनके पास ही ये एलईडी लाइट मिलती है। और ये एलईडी लाइट नॉर्मल है, सभी एलईडी टीवी में इसी तरह की एलईडी लाइट लगी हुई आती है नॉर्मली सभी तरह के। मतलब हो सकता है 19-20 किसी में एलईडी लाइट अलग हो, अगर स्लिम कम होगी तो शायद हो सकता है एलईडी लाइट अलग टाइप की हो, कुछ अलग तरीके की हो, लेकिन लगभग सभी एलईडी में इसी तरह की एलईडी स्ट्रिप आती है, एलईडी लाइट आती है। आई होप आप समझ गए होंगे। तो चलिए अब इसके मैं पेच कस देता हूँ और इसको मैं आपको डिस्प्ले चालू करके फिर दिखाता हूँ ये चालू हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए मैं इसके जो है पेच सारे के सारे पेच मैं इसके कस देता हूँ। तो ये हमने लगा दिया वाइट पेपर जो इसका था, और एज इट इज़ सेम टू सेम लगाना है। ये सारे ब्रैकेट कटिंग जो हो रखी है, ये सारी चीज़ें कटिंग देख करके आपको लगाना है। और आप जैसे इसे निकालेंगे सेम टू सेम वैसे के वैसे ही इसे लगाना है, आपको ये ध्यान में रखना है। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब मैं आपको एलईडी लाइट चालू करके दिखाता हूँ। ये हमने बटन चालू कर दिया। एक बार इसका जो स्विच है इससे हमें एक बार ऑन करना पड़ता है इसे। ये हमने ऑन कर दिया। ये देखिए ये एलईडी लाइट जो है बैकग्राउंड में ये चालू हो चुकी है। अब इसके ऊपर हम डिस्प्ले रखेंगे और उसे चालू करके दिखाएंगे। फिर आप देखना इसके अंदर पिक्चर जो हमें नज़र नहीं आ रही थी वो पिक्चर नज़र आएगी, क्योंकि एलईडी के अंदर बैक लाइट जब तक नहीं होती है तब तक वो डिस्प्ले पे क्या चल रहा है वो हमें दिखाई नहीं देता। तो चलिए अब मैं जल्दी से इसमें एलईडी स्क्रीन लगा देता हूँ। एलईडी स्क्रीन से पहले हमें इसके ऊपर का ये कवर लगाना है। तो फ्रेंड अब हम जो है डिस्प्ले लगा रहे हैं और इसको बड़े आराम से लगाना। अगर कोई भी स्क्रैच या कुछ आ गया तो काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाएगा, क्योंकि डिस्प्ले का सबसे ज़्यादा खर्चा है। ये देखिए ये आ गया डिस्प्ले इसके अंदर पूरी तरह से। और बाकी ये जो इसके ऊपर अगर गंदे हाथ लगने की वजह से निशान लग गया तो हम इसे बाद में भी साफ़ कर सकते हैं। तो चलिए ये लग चुका है डिस्प्ले, और अब हम जो लगाएंगे इसके ऊपर एक इसका पैनल, ये वाला पैनल। तो ये देखिए ये लग चुका है और ये भी यहाँ पे अपने आप फिक्स हो गया, क्योंकि यहाँ पे पहले से ये टेप लग रही थी। और अब जो है इसका हम पत्ता लगा देते हैं, और ये है इसका बैक कवर। तो मैं एक बार इसे आपको चालू करके दिखा देता हूँ डिस्प्ले आया या नहीं आया। तो ये देखिए मैंने इसे लगा दिया है। अब मैं इसे चालू करके दिखाता हूँ आपको। और ये मैंने चालू किया, ये देखिए ये चालू हो चुका है। तो देख रहे हैं आप ये यहाँ पे चालू हो चुका है, और इस तरह से इसे हमें सही करना था। तो बस और भी कुछ नहीं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये चालू हो चुका है। तो चलिए अब मैं इसे कर देता हूँ फटाफट पैक, और ये हो चुकी है कस्टमर के घर जाने के लिए तैयार। तो फ्रेंड देखा आपने कि हमने किस तरह से इसे ठीक किया है। इसे ठीक करना थोड़ा सा मुश्किल था, क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम था। मैंने आपको जैसे पहले बताया कि मैंने पहली बार ही एलईडी टीवी को खोला है। हालांकि इससे पहले एलईडी टीवी को खोला है, सिर्फ चेक करके मैंने वापस पैक करा है। लेकिन वाकई ही मैंने ये पहली बार खोला, और पहली बार में ही मैं इसमें समझ गया था कि इसमें डिस्प्ले तो आ रहा है, लेकिन बैक साइड में जो लाइट चलती है वो इसमें नहीं आ रही। इस वजह से ये जो डिस्प्ले पे ये जो पिक्चर दिखना चाहिए वो नहीं दिख रहा। तो यही कारण था, इसमें पिक्चर दिख रहा था लेकिन बैक साइड में एलईडी लाइट खराब थी, ये वाली एलईडी लाइट। जी हाँ दोस्तों, जितने भी हमारे एलईडी टीवी होते हैं, कोई भी कंपनी का हो, चाहे वो ये हो किसी भी कंपनी का हो, उनके अंदर इस तरह से बैक लाइट की स्ट्रिप लगी हुई होती है। ये जो स्ट्रिप है ये 6 लाइट की और 8 लाइट की भी आती है, और किसी में हो सकता है ज़्यादा की भी आती हो, और हो सकता है कि किसी में अलग टाइप की भी स्ट्रिप लाइट हो। और लगभग सबसे ज़्यादा जो है इसी टाइप की एलईडी स्ट्रिप लगी हुई होती है, एक ऊपर और एक नीचे।
तो इनमें से कोई भी, अगर इनमें से एक भी बल्ब अगर ख़राब हो जाता है तो पूरी की पूरी स्ट्रिप लाइट जो है बंद हो जाती है। तो उस कंडीशन में आपको जो है ये रिप्लेस करना होता है, या आपके पास में अगर SMD के ये वाले बल्ब है तो आप उसे चेंज कर सकते हो। जैसा कि हमने ये चेंज करने की कोशिश की थी, तो लेकिन इसमें बल्ब जो है सेट नहीं हो पा रहे थे, बार बार फ्यूज हो रहे थे। इस वजह से मैंने इसे हटा दिया और उस पार्ट को मैंने वीडियो में नहीं लिया, क्योंकि मैं पहले चेक करना चाह रहा था, उसके बाद ही आपको बता पाता कि हाँ इसमें ये सक्सेसफुल है। तो इसमें सक्सेसफुल नहीं है। इस तरह की स्ट्रिप लाइट आपके आसपास के मार्केट में मिल सकती है, जहाँ पे टीवी के, होम थिएटर के स्पेयर पार्ट, एसेसरीज, कंपोनेंट्स वगैरह मिलते हैं, उनके पास में ये बड़े आराम से मिल जाएगी। तो बैक लाइट स्ट्रिप खराब होने में आपका नया स्ट्रिप लगाने में ही फायदा है। आप जो है इस तरह से जुगाड़ करने की कोशिश मत कीजिए। हालांकि ये जो स्ट्रिप लाइट निकली है, इसमें मैं पूरे दूसरे वाले SMD बल्ब लगा के चेक करूंगा, क्योंकि जो हम इसमें SMD बल्ब लगाते हैं उसकी ड्यूरेबिलिटी भी होनी चाहिए, मतलब ज़्यादा चलना भी चाहिए। पता चले हमने इसमें बल्ब लगा दिए और 8 दिन बाद में फिर ख़राब हो गया और फिर टीवी खोलनी पड़े, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैं यही आपको सजेस्ट करूंगा कि ये आप नया खरीदिए, आपके आसपास के मार्केट में जहाँ पे कंपोनेंट वगैरह मिलते हैं वहाँ पे ये बड़े आराम से आपको मिल जाएगा। खैर, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है और आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा है, तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक ही मेरी मेहनत का फल है। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल सुझाव तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, या आप मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे भी मैं आपको उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए, ताकि वो भी हमारे इस फैमिली का हिस्सा बन सके। देखिए, यहाँ पे सीखना भी जरूरी नहीं है, नॉलेज रखना भी जरूरी है, ताकि वो भी नॉलेज ले सके। तो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नया लेकर के, कुछ और इंटरेस्टिंग लेकर के। तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा। जय हिंद।